हेलो गाइस, बदलते मौसम में हो गई खांसी सर्दी जुकाम तो घबराएं नहीं। इन पत्तों का सेवन कर सकते हैं। खांसी सर्दी जुकाम को जड़ से खत्म करेगा ये उपाय। खांसी और सर्दी जुकाम आजकल आम है। अमरूद के पत्तों जाने इस्तेमाल का तरीका। बदलते मौसम में खांसी से परेशान है तो अमरूद के पत्तों का इस्तेमाल सर्दी जुकाम खांसी बलगम आदि से मिलेगा छुटकारा। अक्सर लोगों को खांसी की समस्या हो जाती है। इस समस्या का इलाज ढूंढ रहे हैं तो अमरूद के पत्तों का इस्तेमाल फ़ायदेमंद रहेगा। अमरूद के पत्तों से खांसी का इलाज किया जाता है। इस पत्तों में प्रोटीन, पोटेशियम, फास्फोरस, कैल्शियम, विटामिन बी, विटामिन सी और मैग्नीशियम आदि पोषक तत्व पाए जाते हैं। अमरूद के पत्तों में एंटीबैक्टीरिया, एंटी इन्फेक्शन और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं। इसमें फाइबर भी मौजूद होता है। खांसी अक्सर एलर्जी के कारण होती है। अमरूद के पत्तों में एंटी एलर्जिक गुण होते हैं जिसके इस्तेमाल से खांसी, जुकाम, छींक, बलगम, सांस लेना में तकलीफ, ब्रोंकाइटिस, अस्थमा और सांस लेने में जलन आदि समस्याओं का इलाज किया जाता है। आगे जानते हैं अमरूद के पत्तों के फायदे और खांसी में इस्तेमाल। इस विषय पर बेहतर जानकारी के लिए हमने लखनऊ के विकास नगर में स्थित पतंजलि आयुर्वेदिक क्लिनिक के डॉक्टर मनीष सिंह से बात की है। अमरूद के पत्तों का काढ़ा कैसे बनाया जाए? खांसी का इलाज करना चाहते हैं तो आपको अमरूद के पत्तों से बनने वाला काढ़ा का सेवन करना चाहिए। काढ़ा पीने से सर्दी और खांसी की समस्या से राहत मिलती है। काढ़ा बनाने के लिए साफ बर्तन में पत्तों को डालें, थोड़ी देर उबलने दें। फिर इसमें अदरक, काली मिर्च और लौंग, इलायची, लहसुन को डालें। धीमी आंच पर 5 मिनट तक पकने दें। फिर गुड़ मिलाकर गैस बंद कर दें। इस काढ़े को गरम गरम पीने से खांसी की समस्या दूर हो जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं इसकी मात्रा के बारे में। कौन सी चीज़ कितनी मात्रा में डालनी है? 2 से 3 अमरूद के पत्ते। फिर हमें थोड़ी मात्रा में अदरक लेनी है। उसे 2 से 4 दाने काली मिर्च, 2 लौंग, 2 इलायची, 2 जवा लहसुन के और थोड़ी सी मात्रा में गुड़ लें। अमरूद के पत्तों का चूर्ण कैसे बनाना है? बलगम में नियाजित पाने के लिए आयुर्वेद में अमरूद के पत्तों का सेवन फायदेमंद बताया गया है। अमरूद के पत्तों का चूर्ण लेने से खांसी की नली, फेफड़ों और गले में बैक्टीरिया को ख़त्म करने में मदद करता है। चूर्ण बनाने के लिए अमरूद के पत्तों को पीसकर पाउडर बना लें। उसमें पीसा हुआ गुड़ मिलाकर और गुनगुने पानी के साथ सुबह खाली पेट लें। अमरूद के पत्तों का पानी। अमरूद के पत्तों में आयरन भी काफ़ी मात्रा में होता है। शरीर की प्रतिरोधक क्षमता कमजोरी होने के कारण हम संक्रमित की चपेट में आ जाते हैं। आयरन का सेवन करने से इम्यूनिटी मजबूत होती है। खांसी से छुटकारा पाने के लिए हम आपको हर्बल बैक्टीरिया का सेवन कर सकते हैं। अमरूद के पत्तों का साथ करके पानी में उबालने, पानी का रंग बदलने तक डालकर रखें। छान कर पिएं, खांसी ठीक हो जाएगी। अमरूद के पत्तों की चाय कैसे पीनी है? खांसी का इलाज करने के लिए गले के लिए गर्म सिकाई ज़रूरी होती है, जिसकी सिकाई के लिए चाय के सेवन से बेहतर विकल्प कुछ भी नहीं। पानी में अमरूद के पत्ते को उबाल लें। फिर उसमें चाय पत्ती डालकर उबाल लें। चाय को छानकर उसमें गुड़ मिलाकर पी सकते हैं। अमरूद के पत्तों का पाउडर। अमरूद के पत्तों को धोकर सुखा लें। फिर पत्तों को पीसकर पाउडर तैयार करें। इस पाउडर को दूध या गुनगुने पानी में मिलाकर पिएं। पानी में नींबू का रस और शहद भी मिला सकते हैं। अमरूद के पत्तों से सावधानी भी बरतना बहुत ज़रूरी है। अमरूद के पत्तों में कीड़े हो सकते हैं, इसलिए इसका सेवन अच्छी तरह से धोकर करना चाहिए। अमरूद के पत्तों का बासी पानी पीने से पेट में दर्द और अन्य समस्याएं हो सकती हैं, इसलिए सावधानी बरतना बहुत ज़रूरी है। गर्भवती महिलाएं या स्तनपान करने वाली माँओं को डॉक्टर अमरूद के
पत्तों का सेवन करने के लिए सलाह नहीं देता है। बीपी हाई रहती है तो भी आपको अमरूद के पत्तों का सेवन करने से बचना चाहिए। अमरूद के पत्तों में विटामिन सी की अच्छी मात्रा होती है। इसका सेवन करने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। इम्यूनिटी बढ़ने से सर्दी और खांसी जैसे संक्रमण से छुटकारा मिलता है। अमरूद के पत्तों को काढ़ा, चूर्ण, पानी, चाय, कर्क और पाउडर आदि बनाकर सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें।